अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि सब भाई खैरियत से होंगे। दोस्तों ये गाड़ी है BMW। कस्टमर के कहने के मुताबिक 4-5 मॉडल है। गाड़ी में मसला ये है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, काफ़ी दिनों के खड़ी है। तो बैटरी अभी चेक की है तो बैटरी ठीक है। तो जैसे ही सलफ़ लगाते हैं ना तो सलफ़ ले रही है गाड़ी और ना ही मीटर में कोई लाइटें वगैरह आ रही हैं। सिर्फ़ एक लाइट आ रही है चाबी वाली, ठीक है। इसके अलावा कोई भी लाइट इसकी ऑन नहीं हो रही। तो इसका भी चेक करते हैं कि फॉल्ट कोड क्या आ रहा है। ठीक है, फ्यूज़ वगैरह मैंने सभी चेक किए हैं, बैटरी भी ठीक है इसकी। ठीक है, इसमें जो फॉल्ट कोड आ रहा है वो आ रहा है A0F0CAS ट्रांसपॉन्डर कोयल, और ये करंट में चल रहा है जी। तो अभी देखते हैं कि उसकी कोई वायर टूटी है या कोई और मसला है। हाँ जी। ठीक है जी, यहाँ पे आ रही है जी। मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका जो नीचे वाला कवर है स्टीयरिंग वाला वो मैंने खोल लिया था और काफ़ी दिन की खड़ी है गाड़ी। तो चूहों वगैरह ने ये इसकी दोनों वायर, ये जो कॉयल है एंटीना कॉयल, इसकी दोनों वायर चूहों ने काट दी है, जिसकी वजह से कोड आ रहा है और इसका इग्निशन स्विच भी ऑन नहीं हो रहा। तो इन दोनों वायर को मैं लगाता हूँ तो फिर देखते हैं कि गाड़ी स्टार्ट होती है या नहीं होती। इसकी दोनों वायर मैंने ऐसे एक दफ़ा आरजी लगा दी है जी, क्योंकि यहाँ पे दूसरी जगह पे आया हूँ मैं वर्कशॉप से गाड़ी स्टार्ट करने। तो गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो चुकी है और इसकी पावर स्टीयरिंग की और एक दो लाइटें और भी आ रही हैं। तो कस्टमर बता रहा था कि ये पहले की आ रही हैं। तो अभी गाड़ी स्टार्ट है। इसकी जो दोनों वायर थी कॉयल की, एंटीना कॉयल की, वो टूटी हुई थी।